Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज आज राति गोपालपुर निकट में अतिक्रम कर गभीर अवपात भीषण वर्षा जारी 7 जिला को रेड अलर्ट जारी कला पाणीपाग विभाग तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपणकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्र बंगोपसागर में सक्रिय रही गभीर अवपात यह विगत 6 घंटा है उत्तर पश्चिम दिगरे घंटा को 18 किलोमीटर बेगर गति करुचे एवं गभीर अवपातटी गोपालपुर ठारू दक्षिण दक्षिण पूर्व 90 किलोमीटर दूर रही बेले पुरी ठारू दक्षिण दक्षिण पश्चिम 140 किलोमीटर एवं पारादीप ठारू पूर्व उत्तर पूर्व 240 किलोमीटर दूर रही तेज गभीर अवपातटी क्रमशः उत्तर उत्तर पश्चिम दिग को गति कर ओडिशा और आंध्र उपकूल मध्य गोपालपुर निकट में आज राति सुधा अतिक्रम कर प्रभाव में सारा ओडिशा रे वर्षा लगी रपटे ओडिशा उपरे एवं सक्रिय रही दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु आज ओडिशार 7 जिला को रेड वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पुरी गजपति रायगड़ा कोरापुट गंजाम कलाहांडी और कंधमाल जिले में भीषण वर्षा सहित घंटाप्रति 50 ରୁ 70 किलोमीटर बेगर पवन बहवा नहीं रेड अलर्ट जारी होइछे से प्रबल वर्षा सहित पवन नहीं जगतसिंहपुर खोर्धा कटक बलांगीर सोनपुर बौद्ध बालेश्वर मयूरभंज भद्रक अनुगुल जाजपुर केन्द्रापड़ा और पुरी जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी कर जाइछे अन्य जिलागुड़िक वर्षा नहीं जारी होइछि येलो अलर्ट अवपात प्रभाव में वर्षा आसंता काली पर्यंत लगी रहिबो प्रबल वर्षा नहीं सुंदरगढ़ जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी होता बेले केन्दुझर मयूरभंज झारसुगुड़ा बरगढ़ जिला को येलो अलर्ट जारी होइछे अन्य जिले में वज्रपात घड़घड़ी सहित घंटाप्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहवा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र आंध्र सहित ओडिशा उपकूल समुद्र अशांत रही तेणु आसंता 5 तारिख पर्यंत पश्चिम केन्द्र और संलग्न उत्तर पश्चिम बंगोपसागर को मत्स्यजीवी को बारण कर प्रबल वर्षा भूस्खलन पर 2ଟି ट्रेन बातिल पूर्व तट रेलपथर रायगड़ा रेल डिविजन अंतर्गत लिली गोमा भालू मस्का निकट में रेल धारणा उपर पानी जमी रही केआर लाइन रे ट्रेन चलाचल को स्थगित रखा जाइछे हावड़ारू जगदलपुर अभिमुखे जाउथवा समलेश्वरी ट्रेन केउटगुड़ा निकट में दीर्घ 2 घंटा धरी अटक रही रेल आग को जीवा नहीं अनिश्चितता रही गतकाली रातरू जिले में प्रबल वर्षा लगी रही यात्री मैंने नहीं असुविधार सम्मुखीन होता देखा मिली गत 24 घंटा धरी रायगड़ा जिले में लघुचाप जनित लगाण वर्षा होगा जो जनजीवन अस्तव्यस्त होगा सहित व्यापक क्षयक्षति होता देखा मिली रायगड़ा सहर अधिष्ठात्री देवी माँ मझी घरियाणी मंदिर निकट में लगाण वर्षा होगा फल पहाड़ धसी रेलवे ट्रैक उपर पत्थर पड़ा देखा मिली पहाड़ में भूस्खलन होगा जो बड़ बड़ पत्थर ट्रेन ट्रैक उपर पड़े फल ट्रैक भांगी सहित यह उपर माटी अतला जमा हो जाइए फल विशाखापाटना ठारू रायगड़ा दे जाउथवा रेल ट्रैक रे गमनागमन बाधाप्राप्त होता जमापड़ी विभाग सिंगल लाइन रे ट्रेन चलाचल करने निष्पत्ति नहीं।